हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम बात करेंगे आईफोन में व्हाट्सअप स्टेटस में अगर आपको साउंड नहीं आता है तो कैसे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द बेल आइकॉन। देखिए, अगर आपके पास व्हाट्सअप हो या फिर व्हाट्सअप बिजनेस हो, दोनों में ही हम आपको ऐसा तरीका बताएंगे जिससे आप लोग यह प्रॉब्लम को ठीक कर पाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको अपना ऐप स्टोर ओपन करना है और यहाँ पे आपको डायरेक्ट जाना होगा सर्च बार पे। व्हाट्सअप में अगर आपको प्रॉब्लम आ रहा है तो व्हाट्सअप सर्च करिए, व्हाट्सअप बिजनेस में आ रहा होगा तो व्हाट्सअप बिजनेस सर्च करिए। ठीक है, सिंपल आपको इन पे सर्च करना है और अगर इनमें कोई भी अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आपको इन्हें अपडेट करना है। ठीक है, अपडेट करने के बाद हाईली चांस है आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, या फिर अगर आपने अपडेट कर दिया फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो देखिए, आईफोन में तो वैसे डाटा क्लीन करने का ऑप्शन नहीं मिलता है आपको कि आप व्हाट्सअप का डाटा क्लीन करें। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, हमें अपने आईफोन को एक बार स्विच ऑफ करना है फिर स्विच ऑन करना है। ठीक है, सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। मैं आपको फिर से रिपीट करूँगा कि आपको सबसे पहले तो अपडेट चेक करना है। ठीक है, अपडेट चेक करने के बाद आप लोग ट्राई करिए, अगर अपडेट भी है, अपडेट भी आप लोगों ने कर लिया फिर भी आपकी प्रॉब्लम ठीक नहीं होती है तो आपको लास्ट में अपने आईफोन को रिस्टार्ट करना है, देन आपकी ये प्रॉब्लम डेफिनेटली ठीक हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इज कवर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।